हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पैसा ही पैसा होगा। ए उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। ओ बेटा मौज कर दी, मौज कर दी वाह बेटे वाह। क्या माइला? Oh no!哎呦我的妈！ सो गाइज ये सारे साउंड इफेक्ट्स कॉपीराइट फ्री थे, लेकिन इनको सही से डाउनलोड करना होगा। अगर सही से डाउनलोड नहीं किया तो फिर कॉपीराइट आ सकता है। मैं आपको 2 वेज बताऊंगा जिनसे तुम कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो। सो सबसे पहला वे कि आपको क्रोम पर सर्च करना myinstant.com, जैसे पहली वेबसाइट आएगी इसको ओपन करना। यहाँ पर आपको बहुत सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे जो कि कॉपीराइट फ्री होंगे और यहाँ पर आप सर्च करके भी देख सकते हो। एंड यहाँ पर कैटेगरी का ऑप्शन दिया गया है जहाँ से आप कोई भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। सिंपली किसी भी साउंड इफेक्ट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करके तुम डाउनलोड कर सकते हो। दूसरा भी है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है जहाँ पर मैं बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स डालते रहता हूँ एंड वहाँ पर आपको एडिटिंग मटेरियल भी मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो फिर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते जाना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।